और दोस्तों क्या हाल चाल है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सॉल्व ब्लूटूथ नॉट वर्किंग प्रॉब्लम। ब्लूटूथ बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा है या तो कनेक्ट हुआ है लेकिन एक साइड में साउंड नहीं आ रहा है। ब्लूटूथ सेटिंग्स अपने आप ऑफ हो जाता है, ब्लूटूथ सेटिंग्स अपने आप ऑन हो जाता है। तो इस तरह हर एक ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम को आप हमारे वीडियो देखकर ठीक कर सकते हैं। नंबर 1, फ़ोन रिबूट। ब्लूटूथ रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, अपना डिवाइस को एक बार रिबूट कीजिए। साइड में दी गई पावर बटन दबा के इस डिवाइस को आप रिबूट कर सकते हैं। रिबूट का मतलब है फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके वापस ऑन कर लेना। ज़्यादातर समय मोबाइल रिस्टार्ट मारने से 90% प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रिबूट करके देख सकते हैं। नंबर 2, रीसेट ईयरबड्स। 2 ईयरबड्स कनेक्ट हो गया है लेकिन एक साइड में कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। दोस्तों अगर साउंड नहीं आ रहा है तो मैं आपको बता दूं कि ये फ़ोन का प्रॉब्लम नहीं है, ये ईयरपॉड डिवाइस का प्रॉब्लम है। इसे ठीक करने के लिए 2 ईयरपॉड को बॉक्स में रख के एक बार रीसेट करना पड़ेगा। सबके पास अलग अलग कंपनी का ईयरबड होता है। तो आपका ईयरबड रीसेट करने के लिए यूट्यूब पर उस डिवाइस का मॉडल नंबर सर्च कीजिए, फिर आपको उस ईयरपॉड का रीसेट वीडियो मिल जाएगा। एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ईयरपॉड कनेक्ट करने से पहले रीसेट करना होता है, नहीं तो पेयरिंग प्रॉब्लम होगा और एक साइड में साउंड नहीं आएगा। जब भी आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करेंगे पेयरिंग मोड एक्टिवेट करना ना भूलें। स्टेप नंबर 3, नेटवर्क रीसेट। दोस्तों अगर फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम होते हैं तो पूरा नेटवर्क सिस्टम एक बार रीसेट करके देख सकते हैं। फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके कनेक्शन एंड शेयरिंग पे टैप करना है, फिर स्क्रॉल करके नीचे की ओर जाइए। उसके बाद रीसेट वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ पे टैप करना है। नेटवर्क रीसेट करने से पहले मैं आपको बता दूं, सेव किया हुआ वाईफाई नेटवर्क, ब्लूटूथ सेटिंग्स और मोबाइल नेटवर्क भी रीसेट हो जाएगा, लेकिन आपके फ़ोन में जो बाकी डेटा है वो सेफ रहेगा। रीसेट सेटिंग्स पर टैप करते ही ब्लूटूथ रीसेट हो जाएगा। आप फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके ब्लूटूथ में जाइए। इसके बाद एयरपोर्ट का ढक्कन ओपन करके इसका पेयरिंग मोड एक्टिवेट कर लेना। अब हमारे फ़ोन में अवेलेबल डिवाइस के नीचे उसका नाम दिखाई देगा, फिर यहाँ से पेयरिंग कर सकते हैं। उस डिवाइस के साथ पेयरिंग करने के बाद ब्लूटूथ डिवाइस में कितना बैटरी अवेलेबल है उसका परसेंटेज लेवल इधर देखने को मिलेगा। दोस्तों बेसिकली इन सभी प्रोसेस को फॉलो करने से ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाते हैं। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।